हेलो गाइस, तो कैसे आप सब। इस बार लेके आप बोनस नाम का एक कबर्ड लॉक, तो 1 2 3 4 5। तो इस बार मैं इसको खोल के दिखाता हूँ, तब तक वीडियो को लाइक एवं सब्सक्राइब कर लीजिए गाइस। तो मैं जब तक इसको खोलता हूँ, ये देख लीजिए गाइस। तो मैं इसका, ये है लॉक और इसका एडजस्टिंग करने का ये चाबी है और ये स्क्रू भी है और ये एक लॉक में लगता है। तो गाइस इसको मैं चला के दिखाता हूँ। इसका रेट 280 के आसपास है। सब मार्केट में अलग अलग रेट है। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो मिलता है, तब तक के लिए गुड।